असला हजरत शाह नक्शबंद बुखारी अला रहमा नक्शबंदियों के इमाम हैं सरखेल हैं इमाम हैं मुर्शिद हैं अच्छा आप काबल में तशरीफ लाए तो बादशाह के घर में काम करने वाली एक खातून आपसे रूहानी नस्बत कायम कर लेती है के लोग तो अपनी औलाद की करतूत की वजह से मुंह छुपाते फिरते हैं जी और ये अपने बुजुर्गों के करतूतों की वजह से मुंह छुपाते फिर रहे हैं बहुत सारे लोग थे जो हुजूम में आपसे निसबत कायम कर रहे थे तो उसकी नस्बत भी कायम हो गई माशा तो वो सीधी सादी खातून थी उसने पूछा कि ये जो पीराने अजाम हैं इनसे निसबत कायम करने का क्या फायदा होता है ए तीसरी फिल्म पीटी पास मैं बी इंग्लिश हूँ समझे ये सब जानने समझने के लिए तो कहा दुनिया खुत की बरकतें मिलती हैं और औखे वेले कम भी आ जाते आपके हाथों के जाएंगे सारी कहानी खैर वो नेक पहले ही थी जब निसबत कायम हुई तो और रंग चढ़ा और इतनी ध्यानत से शाही महल में काम किया कि बादशाह उससे बहुत ज्यादा उस पर एतमाद करने लगा जो उसकी हम मनसब थी उन्होंने उससे हसद किया और बादशाह के घर का जेवर चोरी करके उस पर इल्जाम धर दिया अब ठीक है।, है और गवाहियां भी दे दी बादशाह को बड़ा गुस्सा आया कि मैं इतना एतमाद करता हूं और इसने मेरे घर के अंदर चोरी की उसने कोई बात सुने बगैर कहा कि इसको ले जाओ और महल की छत से ऊपर गिरा दो बाक, ताकि बाकियों को इब्रत हो जाए कि बादशाहों के घर कितने मुकद्दस होते हैं हमको नहीं पता हमको कुछ नहीं पता, कुछ नहीं पता। और वहां ऐसी हरकतें नहीं की जाती उसने चीख के कहा मैंने चोरी नहीं की लेकिन उसकी कौन सुनता खैर उसको छत पर ले गए जब फेंकने लगे तो उसके दिल में ख्याल आया वो किसी ने बताया था कि औखे वेले बुजुर्ग काम आते हैं तो इससे बढ़कर औखा वेला हो क्या सकता है तो उसने बुखारे की तरफ मुंह करके कहा शया लिल्ला चू गए मुस्तमंद अल मदद मददाह नक्श बंद मैंने सुना था औखे वेले पीर मदद को आते हैं तो इससे औखा वेला तो मेरे ऊपर नहीं हो सकता और इतने में जल्लाद ने पीछे से धक्का दे दिया जब वो नीचे गई तो हजरत शाह नक्श बुखारी ने पकड़ के आराम से जमीन पर रख दिया तो हैर जदा होगी हजरत आप कब आए थे कहा तू आज चबारा आमदी मन आज बुखारा आमदम तू चबारे से चल पड़ी थी मैं बुखारे से चल पड़ा चीटिंग करता है तू तू चीटिंग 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 करता है ये कहने बुजुर्ग बहुत काम करते ने बुजुर्ग उड़ ए साइबेरिया बुजुर्ग उड़ के जाके दा सकते सर ऑलमोस्ट आप समझ लें आठ दस हजार किलोमीटर का सफर बगैर रिफ्यूलिंग के ये परिंदे करते हैं और सोते भी हवा में ना कुछ खाते हैं ना पीते हैं यहां के लैंड करते हैं ये तो बोइंग सेवन फोर सेवन को भी रिफ्यूलिंग की जरूरत होती है ये तो कहते हैं बुजुर्ग मैं कहना अल्लाह तला ने परिंदे बनाए ने उन्होंने बराबर नहीं कोई हो सकता तो बुजुर्ग कहते हैं देखें नहीं वो मोबाइल दूर सुन सकते हैं बुजुर्ग क्यों नहीं सुन सकते ਇਦਾਂ ਮੈਂ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦਾ ਫਿਰ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਬੋਲੋ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਹੁਣ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਕੋ ਸੁਣ ਕੇ ਦੱਸਣ ਸੁੱਤੇ ਹੋਣ ਨਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਂ ਪੈਣ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਠੀਕ ਹੈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਬਸ ਸੁੱਤੇ ਹੋਣ ਖਰਾਟੇ ਲੈਣੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰ ਦੇਣੀ ਹੈ ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਸੁਣੀ ਜੇ ਤਾਂ ਅਗਰ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ ਤਾਂ ਮਰਦੇ ਤਾਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੁਣਨਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੇ ਦੂਰੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨਾ ਠੀਕ ਹੈ ਔਰ ਕਹਤੇ ਹਾਂ ਦੇਖੇ ਨੀ ਇਹ ਕਾਮ ਆਪ ਗੋਰੇ ਕੀ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਚੀਜ਼ ਸਭ ਇਹ ਵੋ ਕਹਾਣੀਆਂ ਜਜ਼ਬਾਤੀ मैंने कहा मुझे ये बताएं कि एक चिड़िया अफजल है या एक आम मुसलमान मोमिन कहते हैं मोमिन मुसलमान तो चिड़िया तो उड़ सकती है तो आप बुजुर्ग तो उड़ नहीं सकेंगे आपका को मुरीद ही उड़ के बता दे सारी कहानी है अच्छा ये सारी चीजें बाद में शुरू हुई हैं सबक्राम के बारे में आपको ऑलमोस्ट जीरो वाकत मिलेंगे हालांकि उधर ज्यादा मिलने चाहिए थे वो ज्यादा हकदार थे कि उनको आए दिन ज्यारतें हुई भी होती आए दिन वो वाकत तो मैं इसको इसी पे कंक्लूड करता हूँ जो मैं एक अक्सर बताता हूँ कि सही मुस्लिम में हदीस है बनु सलमा ने इरादा किया कि मस्जिद नबी के करीब शिफ्ट हो जाए नबीस्तम ने उनको देखा तो आप मैं क्यों उनका या सुहा इतनी दूर से चल के आते हैं जमात का मसला होता है तो हमने कहा हम शिफ्ट ही इधर हो जाते हैं आप सर जितने कदम चल के आते हो तुम्हें तो हर कदम पर नकियाँ मिलती हैं तो उन्होंने मदीना शरीफ में मस्जिद नबी करीब शिफ्ट होने का इरादा तरक् करके वापस अपने गाँव में चले गए इतने कदम चल के आएंगे तो मैं इस पर एक मासूमाना सवाल करता हूँ आप तो बुज़ुर्गों के बारे में क्लेम करते हैं वो उड़ के पहुँच जाते हैं तो नबील इस्लाम वो कहते हैं यार अल्लाह तो तुम्हारे कदमों की खाक है बल्कि वो जो एक और इन्होंने बनाया हुआ है कि अगर किसी फ़लाँ शख्स की घोड़े के सुम से खाक उड़े और वो जाके उधर जनाब नाक में किसी घोड़े की बैठे और उससे भी ज़्यादा एक जो है सियाबी अफजल है तो ये स्यापा तो जो है इतने अफजल अफजल है तो आपके अल्लाह बगैर बोइंग सेवन फोर सेवन के बग़ैर ऊँट के बग़ैर घोड़ों के एक नमाज़ पढ़ते हैं मस्जिद नबी में दूसरी पढ़ते हैं बैतुल्ला में तीसरी पढ़ते हैं बैतुलमकदस में के ठीक है जी और चौथी जो है वो वापस आके झेलम शरीफ पढ़ते हैं या लाहौर शरीफ पढ़ते हैं या कराची शरीफ या अजमेर शरीफ या बगदार शरीफ तो सबक राम को तो दिमाग में नहीं था कोई बंदा उड़ सकता है तो वरना को ऐसी बात होनी चाहिए थी ना क्योंकि उस जमाने में लोग उड़ा नहीं करते थे ये एवोल्यूशन शायद हो गई है कि अब लोग उड़ना शुरू है एवोल्यूशन भी यह है कि अगर पहले उड़ता था तो उसके पारा खत्म हुआ है एवोल्यूशन भी नहीं मनता पार नहीं सन उगने शुरू हो गए नहीं है। वो कहते नहीं परिंदे सन थाले आए जो जो है सूफिया की एवोल्यूशन है बड़ी डाढ़ी है तो उस जमाने में ये कोई बातें नहीं हुआ करती थी इसलिए मजाक बना हुआ है सब कहानी है